हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। तो आज की वीडियो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है उन सब के लिए जो इस वीडियो को लास्ट तक देखेंगे। तो इस वीडियो को ज्यादा लंबा किए बगैर हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, जो कीबोर्ड आप अपने घरों में यूज करते हैं नॉर्मली वो है मेम्ब्रेन कीबोर्ड। मेम्ब्रेन कीबोर्ड का स्ट्रक्चर कुछ यूं होता है कि आपने कभी अपनी लाइफ में टीवी रिमोट का तो देखा ही होगा, और अगर टीवी रिमोट नहीं देखा तो कैलकुलेटर तो देखा ही होगा। तो इन दोनों चीजों को खोलने के बाद आपको मिलता है एक रबर पैड जिसे कहते हैं मेम्ब्रेन। और जैसे ही हम की प्रेस करते हैं रिमोट की या फिर कैलकुलेटर की, तो वो की जाके प्रेस करती है इस मेम्ब्रेन को यानी कि रबर पैड को। तो वो रबर पैड का स्पेसिफिक हिस्सा जिसे हमने की के थ्रू प्रेस किया था वो जाके टच करता है सर्किट बोर्ड को, और ऐसे वो की प्रेस हो जाती है। बिल्कुल सेम यही काम होता है मेम्ब्रेन कीबोर्ड में। जैसे ही आप की प्रेस करते हैं, फॉर एग्जांपल आपने की प्रेस की ए, तो उस की ने मेम्ब्रेन के थ्रू मेम्ब्रेन के स्पेसिफिक हिस्से को टच किया, और उस मेम्ब्रेन के स्पेसिफिक हिस्से ने जाके सर्किट बोर्ड को टच किया और जाकर वो की एक्टिवेट हो गई। तो दोस्तों, ये प्रिंसिपल है मेम्ब्रेन कीबोर्ड्स का। और मेम्ब्रेन कीबोर्ड्स मार्केट में काफी सस्ते मिल जाते हैं आपको। 250 से लेके पाकिस्तानी रेट्स में आपको 250 से लेके 1000 तक मैकेनिकल मेम्ब्रेन कीबोर्ड्स इजीली मिल जाते हैं। तो दोस्तों, इनके ऑपोजिट है मैकेनिकल कीबोर्ड्स। मैकेनिकल कीबोर्ड्स का स्ट्रक्चर कुछ यूं है कि मैकेनिकल कीबोर्ड की हर की के नीचे आपको मिलेगा अलग से स्विच, यानी कि हर की का अलग से सर्किट है। और इसका मतलब कि अलग से स्विच है तो हमें हर की के नीचे उसके अलग से स्प्रिंग और लीवर मिलेंगे। तो जैसे ही हम की प्रेस करेंगे तो डायरेक्टली वो स्विच ओपन हो जाएगा और वो की एक्टिवेट हो जाएगी। क्योंकि यहाँ पर हर की का अलग स्विच है, इसलिए आपको काफी अच्छा रिस्पॉन्स रेट मिलता है, काफी क्विक टैपिंग मिल सकती है आपको इससे। तो ये कीबोर्ड काफी एक्सपेंसिव होते हैं मेम्ब्रेन कीबोर्ड की निस्बत। तो दोस्तों, मैंने यहाँ पे तैयार किया कुछ प्रोज एंड कॉन्स जो कि मैकेनिकल कीबोर्ड्स को बेहतर बनाते हैं मेम्ब्रेन कीबोर्ड्स के ऊपर। इनके सिर्फ प्रोज नहीं बल्कि कुछ कॉन्स भी हैं जो कि बहुत कम है। तो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं हमारी इस लिस्टिंग को। तो दोस्तों, मैकेनिकल कीबोर्ड्स का पहला एडवांटेज जो ये है कि आपको क्विक टाइपिंग कर सकते हैं मैकेनिकल कीबोर्ड्स के ऊपर। इसके अलावा मेम्ब्रेन कीबोर्ड्स के ऊपर आप 2 या 3 घंटे टाइपिंग करते थे तो आपकी उंगलियों में काफी पेन होती थी। तो ये काम यहाँ पर नहीं होगा। आपको मैकेनिकल कीबोर्ड में 4-5 घंटे टाइपिंग करने के बाद भी आपको उंगलियों में पेन फील नहीं होगी। तो दोस्तों, बहुत बड़ा एडवांटेज मैकेनिकल कीबोर्ड्स का ये है। और मेरा फेवरेट एडवांटेज ये है कि आप अपने मैकेनिकल कीबोर्ड को अपनी मर्जी से कस्टमाइज कर सकते हैं। जितने भी कीज है आप उनके कैप्स को अपनी मर्जी से चेंज करवा सकते हैं। और हालांकि आप अपने मैकेनिकल कीबोर्ड की केसिंग भी चेंज कर सकते हैं। इसका मतलब आप अपने मैकेनिकल कीबोर्ड को, क्योंकि आपने काफी ज्यादा पैसे खर्च किए होंगे अपने मैकेनिकल कीबोर्ड में, तो आप मैकेनिकल कीबोर्ड को पुराना होने के बाद भी कस्टमाइज कर सकेंगे। इसके अलावा मैकेनिकल कीबोर्ड में आपको कीबोर्ड की तरफ से बहुत अच्छा फीडबैक मिलता है। इसका एडवांटेज ये है कि आप जब टाइपिंग कर रहे होते हैं तो आप काफी स्पीड में टाइपिंग कर रहे होते हैं, तो बाजू का मेम्ब्रेन कीबोर्ड के ऊपर आपसे कोई की मिस हो जाती है। जबकि यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं होता। जब भी आप टाइपिंग के दौरान की प्रेस कर रहे होते हैं तो आपको प्रॉपर फीलिंग आ रही होती है कि मैंने ये वाली की प्रेस की है। इस तरह आपको कीबोर्ड की तरफ से पूरा का पूरा फीडबैक मिल रहा होता है और आपको फीलिंग आ रही होती है कि मैंने ये वाली की प्रेस की है, जबकि मेम्ब्रेन कीबोर्ड में ऐसा नहीं है। इसके अलावा ये कीबोर्ड मेम्ब्रेन कीबोर्ड की निस्बत काफी ड्यूरेबल होते हैं, ये ज्यादा जल्दी खराब नहीं होते। मैकेनिकल कीबोर्ड्स का एक और बहुत बड़ा एडवांटेज ये है कि आप इनको खरीदते वक्त अपनी मर्जी से खरीद सकते हैं। यानी कि आपको इनमें 3 वैरायटीज मिलती है, प्रेशर लेवल में भी और साउंड लेवल में भी। यानी कि आप प्रेशर लेवल भी चेक करके ले सकते हैं। प्रेशर लेवल में आपको 3 वैरायटीज मिलेगी, हार्ड, मीडियम और नॉर्मल। तो आप चेक कर सकते हैं अपने कीबोर्ड को कि आपको कौन सा प्रेशर लेवल पसंद आता है। तो इसके अलावा आप नॉइस के लिए भी चेक कर सकते हैं आपको कितने आवाज वाला कीबोर्ड पसंद है, तो आप अपनी मर्जी से अपने कीबोर्ड को पसंद कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थे मैकेनिकल कीबोर्ड्स के कुछ प्रोज। और अब हम बात करते हैं डिसएडवांटेजेस की मैकेनिकल कीबोर्ड्स के। तो पहला डिसएडवांटेज जो आपको मिलता है वो ये है कि अगर आप शुरू से मेम्ब्रेन कीबोर्ड में टाइपिंग कर रहे हैं, तो अगर आपने नया मैकेनिकल कीबोर्ड खरीदा है तो आपको शुरू में कुछ दुश्वारी होगी मैकेनिकल कीबोर्ड पर टाइपिंग करने के लिए। आप उस स्पीड से टाइपिंग नहीं कर पाएंगे, बल्कि आपको थोड़ी सी लिटिल बिट ऑफ प्रैक्टिस चाहिए होगी आपको मैकेनिकल कीबोर्ड्स पे वापस आने के लिए। मेरा ख्याल है हमें इसे इसके कॉन्स में नहीं गिनना चाहिए। दूसरा डिसएडवांटेज इसका ये है कि आपको इसमें थोड़ा सा नॉइज मिलता है, मगर ये नॉइज अक्सर लोगों के लिए इंजॉयबल होता है, यानी कि अक्सर लोग इसको एंजॉय करते हैं। फर्ज करें कि अगर एक शख्स टाइपिंग कर रहा है तो हो सकता है उसके साथ बैठे वाले लड़के को ये नॉइज पसंद ना आए, मगर जो टाइपिंग कर रहा है या जो गेम खेल रहा है उसको ये नॉइज बहुत पसंद आएगा। तो दोस्तों, ये थे इसके कॉन्स जिनको हमें कॉन्स में नहीं गिनना चाहिए। यानी कि मैकेनिकल कीबोर्ड्स हर सूरत में मेम्ब्रेन कीबोर्ड्स को बीट कर पाते हैं। मैकेनिकल कीबोर्ड का एक और छोटा सा कॉन्स ये है कि ये काफी एक्सपेंसिव होते हैं। आपको $30 से लेकर $200 के दरमियान में मैकेनिकल कीबोर्ड मिल जाएंगे। तो इनका लेने का फायदा ये क्या, ये एक ही बार लेने पड़ते हैं, ये काफी ड्यूरेबल होते हैं, तो पुराने होने के बाद भी आप इनकी केसिंग और कीज वगैरह चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये था एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन मैकेनिकल कीबोर्ड के वाले से। तो उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, नहीं पसंद है तो डिसलाइक कीजिए, और हाँ, ज्यादा सब्सक्राइब करके जाना। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए अल्लाह हाफिज।